गुड मॉर्निंग बच्चों। देखो हम कितने सारे खिलौने लाए आपके लिए। देखो आपके देखना है एक एक करके। चलो हम देखते हैं क्या क्या है हमारे पास। देखो क्या क्या है, हम देखते हैं हमारे पास क्या क्या है। लेकिन है, आपको पता है कि 3 है, लेकिन क्या चीज़ है 3? ओ माय गॉड, क्या क्या है हमारे पास। वाव, सुपरमैन। वाव, कितना मस्त लग रहा है सुपरमैन तो। देखो देखो अब कौन है, आयरन मैन है ये तो। कितना मस्त है ये भी। वाव, अब सबसे डेंजर आया हुआ है, हल्क आया हुआ है। कितना मस्त हल्क है, देखो दोस्तों कितना डेंजर लग रहा है। चलो दोस्तों हम देखते हैं नेक्स्ट कौन सा है हमारे पास। देखो बच्चों क्या है हमारे पास नेक्स्ट। ओ माय गॉड, ट्रेन, सुपर स्पीड एक्सप्रेस ट्रेन। कितनी फास्ट है, वाव, सुपर ट्रेन दोस्तों। चलो हम नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास कौन सा। वाव, कितना मस्त ट्रक है। देखिए क्या है ये, देखते देखते। ये ऑयल टैंकर है, मिल्क टैंकर है या पेट्रोल का टैंकर है, देखते हैं क्या है दोस्तों। वाव दोस्तों, ये तो मिल्क का है, मिल्क टैंकर है, जो आप रात को रोज जो दूध पीते हो वो टैंकर है। देखो दोस्तों, वाव क्या मस्त टैंकर है, देखो दोस्तों, डेयरी मिल्क का टैंकर। चलो चलो नेक्स्ट देखते हैं अब क्या है हमारे पास। चलो दोस्तों नेक्स्ट क्या है हमारे पास, मिक्की माउस है। वाव देखो कितना मस्त है, देखो देखो ये अभी डोल बजाएगी। वाव देखो देखो, हम इसको सेटअप करते हैं। इसको यहाँ से लगाने का होता है, हम लगाते हैं, मिलते हैं आप। वाह दोस्तों देखो मिक्की माउस ढोल बजा रहा है। वाह, चलो हम नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास कौन सा खिलौना। वाह, हमारे पास सुपर कार है। वाह, रेसिंग कार कितनी मस्त है। देखो दोस्तों, ये एक सुपर कार के साथ एक रॉबर्ट भी है दोस्तों। वाह देखो, ये रॉबर्ट भी बन गया, कितना मस्त लग रही है। देखो अभी फिर से हम इसको सुपर कार बना देंगे हम। वाह, वेरी नाइस। चलो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास कौन सा खिलौना है दोस्तों। चलो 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 देखते हैं कौन सा है नेक्स्ट। वाह, ये है बाइक। चलो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। चलो देखो क्या है इसके अंदर। वाह, येलो वाला बाइक कितना मस्त है, इसमें पुलिस वाला बैठा हुआ है, पुलिस है, कितना मस्त है दोस्तों। चलो दोस्तों अपनी वीडियो को जल्द से जल्द लाइक कर दो, जल्द से जल्द, और चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों। चलो चलो चलो, हमारे पास कितने सारे टॉयज़ हैं दोस्तों। चलो चलो चलो।